वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। मैं हुशनेक सिंह पिंखा। अज असी दिलसार गार्डन से साढ़े नाल श्रोमणी अकाली दल सरना ग्रुप के सीनियर एडवोकेट सरदार रणजीत सिंह जी जनेजा तो सिख समाज नाल और गूढ़े संबंध रखने वाले तो अपने क्षेत्र की सेवा ले भी तत्परता तैयार रहेंगे। असी जदों इस क्षेत्र च आके इन्हों बारे जानकारी प्राप्त की तो लोगों ने इन्हों के सुभाव बारे और इन्हों के कामों बारे इन्हों के सोच बारे तरीफे लैके गल की। तो अज असी इन्हों गल करते हैं जनेजा ने। जनेजा जी थोड़ा जथेदार टीवी पर स्वागत है। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। जनेजा जी असी एक थोड़े नाल गल करनी चाहते थे कि असी यह गल करनी चाहता सके कि जिहड़ा चांदनी चौक के स्टेशन के उत्ते गुरु घर सुंदर बना के जिहदे बनाने के उत्ते वाद विवाद चल रहा उस वाद विवाद बारे तुसीं सानू की दसना चाहते हो? देखो जी, वाद विवाद वाली गल तो होनी नहीं चाहिए। नंबर वन, सौंदर्यकरण होना चाहिए चांदनी चौक का, वह असी एक्सैप्ट करते हाँ। मगर गल यह है कि सरकारां नूं भी और साडी मैनेजमेंट कमेटी नूं भी यह शुरू तो ही जदों काम शुरू होया सी ध्यान रखना चाहिए सी कि अगर ये लाल किले तो लैके तो मस्जिद तक अगर सौंदर्यकरण का सड़क बना रहे ने करन दे लई तो साडी जिहड़ी पार्किंग है अंदर गुरुद्वारे के अंदर उहदा अल्टरनेटिव क्यों नहीं ढूंढिया गया? वो अल्टरनेटिव उस टाइम ढूंढना चाहिए सी ते अपना असी नीचे जिहड़ा कि असी जाके अपनी पार्किंग गड्डियां कर सकते मत्था टेक के वापिस आ सकते सी। मगर गल यह है कि सरकारां नूं भी और साडी मैनेजमेंट कमेटी नूं भी यह शुरू तो ही जदों ये काम शुरू होया सी ध्यान रखना चाहिए सी कि अगर ये लाल किले तो लैके तो मस्जिद तक अगर सौंदर्यकरण का सड़क बना रहे ने करन दे लई तो साडी जिहड़ी पार्किंग है अंदर गुरुद्वारे के अंदर ਉਹਦਾ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਢੂੰਡਿਆ ਗਿਆ? ਉਹ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਉਸ ਟਾਈਮ ਢੂੰਡਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਅਸੀਂ ਨੀਚੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਗੱਡੀਆਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਵਾਪਿਸ ਆ ਸਕਦੇ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਵੀਰ ਜੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀਰ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ? ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੁਣ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਗਰ ਅੱਜ ਦੀ ਜੋ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਖੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਦੇਖੀ ਸੀ ਜੀ, ਬਾਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪਾਈ ਸੀ, ਇੱਕ ਦੋ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਮੈਂ ਦੇਖੀਆਂ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਜੀ ਕੇ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਆਈ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਓਬਜੈਕਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਗਲਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਮਗਰ ਹੈ ਤਾਂ ਗਲਤ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਸਾਡਾ ਰਾਈਟ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਰਿਲੀਜਨ ਰਾਈਟਸ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਣਾ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ, ਮਗਰ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵਾਂਗੇ? ਸਾਡੀ ਗੱਡੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਅੱਜ ਤੋਂ ਨਹੀਂ, ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਹੈ ਨੀਚੇ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਅੱਗੇ ਵੀ। ਮਗਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬੈਠ ਕੇ ਮੀਟਿੰਗਸ ਕਰਕੇ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਿਕਾਲਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਮਸਲਾ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾਲ ਹੱਲ ਹੋਵੇ ਔਰ ਇਸਦਾ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਨਿਕਲੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਜਾ ਸਕੀਏ। ਅੱਛਾ ਵੀਰ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਖੇਤਰ 'ਚ ਆਏ, ਖੇਤਰ ਦੇ ਕਾਫੀ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦਿਲ ਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੇ ਔਰ ਨੇਕ ਇਨਸਾਨ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸਰਨਾ ਗਰੁੱਪ ਤੋਂ ਇੱਥੋਂ ਚੁਣਾਵ ਲੜ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀਰ ਜੀ, ਇਹ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਵੀ ਜੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਸਿੱਖ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕਰੋ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਅਗਰ ਸਾਨੂੰ ਸੰਗਤ ਨੇ ਸਾਡੀ ਚੋਰੀ 'ਚ ਅਗਰ ਇਹ ਪਾਈ ਸੇਵਾ ਪਾਈ ਅਤੇ ਅਗਰ ਸਰਨਾ ਗਰੁੱਪ ਦਿੱਲੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਿੱਲੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਸਰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਟੋਪ ਪ੍ਰਾਇਰਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਏਗੀ ਆਪਣੀ ਪਨੀਰੀ ਸੰਭਾਲ ਹੋਏਗੀ। ਸਾਡੀ ਪਨੀਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਸੰਭਾਲ ਹੋ ਰਹੀ ਉਹਦੀ, ਬੱਚੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਦਿਸ਼ਾਵਾਂ 'ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਨਾ ਹੋਣ। ਸਾਡੇ ਸਕੂਲ ਇੰਨੇ ਸਕੂਲ ਨੇ, ਜਮੁਨਾ ਪਾਰ ਅੰਦਰ ਦੋ ਸਕੂਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਲੋਨੀ ਰੋਡ 'ਤੇ ਇੱਕ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਇਨਕਲੇਵ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਘਰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਸਕੂਲ ਬੱਚੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਲੈ ਲਈਏ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਾਈਏ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਪੁੰਨ ਦਾ ਕੰਮ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਸਟੈਂਡ ਕਰਨਾ। ਸਾਡੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਅਗਰ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਵੇ ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਕਈ ਸਾਰੇ ਮਾਤਾ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਅੰਦਰ ਸਰਵੇ ਕਰਨਾ ਜਾਣਾ ਮਿਲਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਉਹ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਉੱਥੇ ਕਾਫੀ ਮਦਦ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਦਦ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਮੋਟਾ ਜਿਸ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਟ੍ਰੇਨਡ ਹੈਗੇ ਨੇ ਬੱਚੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਪੈਣਾ ਕਰ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਵਿਧਾ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦਾ ਸਾਧਨ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਪਲਿਫਟ ਕਰੀਏ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਛੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਈਏ, ਅੱਛੇ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਦਈਏ। ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਬੱਚੇ ਬੜੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਹ ਭਟਕ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਗਿਣਤੀ ਕਦੀ 10 ਲੱਖ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ,
अपना मिनोरिटी एच आज साड़ी मिनोरिटी की गिनती 4 लाख की आ रही है जी। क्यों आ रही है क्यों असि अगे नहीं आ रहे अजे अपने वोट नहीं बनवाते अपनी गिनती एच नहीं आते अपने वोट पा नहीं आते जब तक असं गवर्नमेंट में दिखावे नहीं कि असं मिनोरिटी है गए असं तो 10 लाख है गया तो सानू जिनी बेनीफिट्स मिनोरिटी कमीशन तो मिलते हैं गवर्नमेंट तो मिलते हैं उसका पूरा मिनोरिटी मिनिस्ट्री है तो वह सानू नहीं मिलेंगे सानू उसी हिसाब न पैसे मिलेंगे जिन्ना अच्छी दिखावे कि साढ़े इन्ने लोग हाँ इसलिए मैं रिक्वेस्ट करा छोटे भावों बच्चों सब न गुरसिखी अपनाओ गुरु घर की सेवा गुरु घर के नाल जुड़ो अपना बहर आओ इलैक्शन है तुहाडा इलैक्शन है साडा कुछ नहीं है तुसीं सानू वोट पाओगे जिताओगे नहीं जिताओगे केड़े वीर नू सेवा दोगे तुसीं अपना बहर आओ अपनी वो दिखाओ कि यस कि असे इन्ने वोटर है गए और इन्ने वोट पाउण बहर आवांगे असीं वीर जी गल फिर तुहाडे नाल बड़ी अच्छी गल कर लगे भी सरना साहब ने पहला आनंद मैरिट नू भी सरकार नाल पास कराया सीगा उन्होंने बड़ी अच्छी गल की सी भी जिहड़ा आनंद मैरिट हैगा साडा आनंद कार्ज साहब जदों शादी हुंदी है तां सानू उहनू मानता मिलनी चाहीदी है सानू सारा कुछ करन तों बाद कोर्ट तों मानता मिलदी है ना ते दूसरी एक गल फिर असीं सरना साहब ने की सरना साहब ने यह जिहड़ी तुसीं मनोरिटी की गल की है मनोरिटी के लिए भी सरना साहब इस चीज़ नू लैके आए मैं पूछना चाहना भी इन्नी जथेबंदियां होर भी है तो ये क्यों नहीं इन्हें सारे मिलकर एक चंगी गल कर सारे कट्ठे होकर असी सरकार से दबाव पाइए कि आ जी सा बिल्डिंग है इन्हू अपनी मर्जी नहीं छेड़ सकते ये बारे तुम की कहना चाहते देखो तुम मैरिज एक्ट के बारे पूछे आनंद मैरिज एक्ट कोई नवा एक्ट नहीं है बड़ा पुराना एक्ट है अंग्रेजों के टाइम बनया हुआ एक्ट है इसनों इंप्लीमेंट कराना उस तो बाद अगर कोई समस्या आती है तो सानू चाहिए सारी कौम के लीडर इस टाइम खालसा पंथ नू जरूरत है यूनिटी दी जी अगर खालसा पंथ यूनिटी नहीं होगी तो बिखरते रहेंगे हाँ देखो इस टाइम ते दिल्ली का एक इलेक्शन आंदा है ते किन्ने साडे ग्रुप बन जाते हैं अलग अलग सब इलेक्शन लड़ते हैं क्यों ना एक असि ऐसा प्रथा बनाईए सब बैठ के जिथे इलेक्शन हो ही ना हो ही सिलेक्शन जी मिलके सिलेक्शन की जाए जो भी अच्छे नुमाइंदे ने उन्होंने गुरु घर की सेवा लिए भेजा जाए वो गुरु घर की सेवा करन जे तुम आते हो तो धर्म प्रचार जिदा पिछले साल रख ले भी 10% होया क्या 50% होगा तुम धर्म प्रचार करना चाहिए बच्चे नू पहले स्कूल च एडमिशन कराओ उस एडमिशन होने तो बाद बच्चे नू ABCD आंदी है काखा गा आंदा है असी पहले अपने बच्चे नू गुरु सिख दी तरफ गुरु घर दी तरफ लगाइए गुरु घर दे नाल जदों बच्चे जुड़ जाएंगे वो अपने आप ही गुरु पान अमृत पान करेंगे सब कुछ करेंगे उसी पहले उन्होंने स्कूल च दाखला ते ले कराओ तो जे तुसी गुरु महाराज चाहे तुसी सेवा च वापस आ जाते महाराज तुहानू चबाके दे क्या आके स्कूलों नू किन्ना उच्चे पद्धर चले जाओ देखो जी जे ते गुरु का अपना श्रोमणी अकाली दल आंदा है ते मैं तुहानू ये वादा करदा कि मैं अपनी पार्टी नू रिक्वेस्ट करांगा कि जिहड़ा एजुकेशन सिस्टम है वो सब तो टॉप प्रायोरिटी ते उहदे ते काम कीता जाए क्योंकि अगर बच्चों नू पढ़ाना है लिखाना है उन्हां नू अच्छे प्रोफेशनल ते लैके जाना है तो उन्हां नू अच्छी लियाकत दी पढ़ाई दी बड़ी जरूरत है गाइडेंस की बहुत जरूरत है इसलिए सब तो टॉप प्रायोरिटी एजुकेशन होनी चाहिए है रंजीत जी तुहानू जसदा टीवी ते गलबात करन दा दिल से शुक्रिया थैंक यू वेरी मच जी बहुत बहुत मेहरबानी हाँ ये सन सरदार रणजीत सिंह जी जनेजा एडवोकेट भी इधर दे आपके लीडर भी है तो असी एक गल बड़े ध्यान नाल तुहानू दस देना चाहते हैं कि सिख कौम नू इहो जिहे महान लोगों की अच्छी सोच वाले की लोड़ है तो मैं हुशनेक सिंह पिंका मेरे साथ ज्ञान दिलसाद गार्डन से